तो हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करेंगे आपके अपने इस यूट्यूब चैनल टिप्स की पुकार में। और दोस्तों, जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं कि दोस्तों जब भी आप लोग जो है ना मतलब फेसबुक पे आप लोग देख रहे हैं प्रॉब्लम है, यहाँ पर जो है फेसबुक की स्टोरी जो साउंड प्रॉब्लम है, कैसे आप लोग ठीक करेंगे। दोस्तों काफी लोग को सॉन्ग नहीं सुनाई दे रहा है, चाहे कोई भी दोस्तों गाना लगा रहे हैं ना तो उनको नहीं सुनाई दे रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम काफी लोग के साथ आ रही है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को पूरा कंटिन्यू देखिएगा। चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करेंगे आपके अपने इस यूट्यूब चैनल टिप्स की पुकार में। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको इस प्रॉब्लम को ठीक करके लाइव दोस्तों हम आपको दिखाता हूँ। दोस्तों काफ़ी लोग यहाँ पर फेसबुक में जो प्रॉब्लम है, ठीक है, स्टोरी प्रॉब्लम कैसे ठीक करना है, आइए हम आपको पूरा अच्छे से बताते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पर वीडियो को अगर आप लोग कंटिन्यू पूरा लास्ट तक देखेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा कैसे जो है आसानी से आप लोग जो इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ठीक है, तो आपको काफ़ी लोग यहाँ पर जैसे स्टोरी लगा रहे हैं तो उसमें म्यूजिक नहीं सुनाई दे रहा है। ठीक है, ये प्रॉब्लम काफ़ी लोगों के साथ हुआ है, बट कोई बात नहीं है दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको सिंपल करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले जो है ना एक बार प्ले स्टोर को ओपन करिएगा। ठीक है, जब प्ले स्टोर को ओपन करेंगे तो काफ़ी सारी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगी। सर्च पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है फेसबुक। ठीक है, जैसे आप लोग यहाँ पर फेसबुक लिखेंगे आपका फेसबुक आएगा। ठीक है, और सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर फेसबुक लिखने के बाद जो है ना आपको वहाँ पर देखना है कि फेसबुक में आपके कोई अपडेट तो नहीं है। जैसे यहाँ पर देख पा रहे हैं तो हमारा फेसबुक दोस्तों अपडेट आया हुआ है दोस्तों। इसके पहले हमने जो है अपडेट किया था, बट दोस्तों फिर भी आ चुका है। ठीक है, तो हम अपडेट करेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको करना है कि सबसे पहले अपडेट कर लेना है। एंड अपडेट करने के बाद आपको इस तरीके से लॉन्ग प्रेस के रुके रहिएगा, बहुत सारी ऑप्शन आएंगे। तो एक ऑप्शन आपको ऐप इन्फो का मिलेगा, ऐप इन्फो पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे यहाँ पर ऐप इन्फो पे क्लिक करेंगे ना तो बहुत सारी ऑप्शन आपको आ जाएंगी। आपको सिंपल दोस्तों करना क्या होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा परमिशन का, जैसा कि देख पा रहे हैं परमिशन वाले ऑप्शन पे सीधे आपको टैप करना है। एंड परमिशन पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर इन तीन ऑप्शन जो दोस्तों यहाँ पर हमने अलाउ किया है ना, इन तीनों ऑप्शन को आपको अलाउ कर देना है। ठीक है, जब अलाउ कर देंगे तो आपको बैक आना और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूज़ का, आपको स्टोरेज यूज़ पे क्लिक करना है। एंड दो ऑप्शन आएगा मैनेज स्पेस और क्लियर कैच का। ठीक है, तो आपको मैनेज स्पेस पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर दोस्तों आपको जो है क्लियर डेटा कर देना है। ठीक है, इस दोस्तों यहाँ पर जैसे आप लोग कर देंगे ना तो आपका यहाँ पर सारा स्टोरेज जो है क्लियर हो जाएगा। और दोबारा से अपने उस आईडी को लॉगिन कर लीजिएगा जो आप लोग का आईडी है। ठीक है, और जैसे दोस्तों यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे ना उसके बाद जो है दोस्तों आप में जो है यहाँ पर जो प्रॉब्लम आ रहा है स्टोरी प्रॉब्लम ना, साउंड स्टोरी प्रॉब्लम फेसबुक में, ये दोस्तों आपका पूरा जड़ से क्लियर हो जाने वाला है। क्योंकि दोस्तों हमने किया है और हम जब भी यहाँ पर स्टोरी लगाते हैं तो हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो काफ़ी आसानी से आप लोग इस तरीके से अपने फेसबुक प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।